मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबाएं और साथ में बेल आइकन को दबाएं और उसमें ऑल वाले ऑप्शन को भी दबाएं ताकि भविष्य में आने वाले हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर। हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल NAHW सर्विसेज पे। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आज मैं इस वीडियो में बकरी में होने वाली बीमारी ड्राई कफ व सूखी खांसी बोलते हैं इसे, तो सूखी खांसी के बारे में डिस्कस करूँगा और इसके उपचार व कारण बताऊंगा। हमारे जो बकरियों में सूखी खांसी हो जाती है तो उसके कारण हमारे काफ़ी लॉस हो जाता है। जैसे कि कोई बड़ी सूखी खांसी वैसे तो कोई बड़ी बीमारी नहीं है, फिर भी अगर हमारी बकरी में ज़्यादा लंबी बीमारी ज़्यादातर मतलब ज़्यादा दिनों तक ये सूखी खांसी रहती है तो आंतों में इन्फेक्शन हो जाता है। आंतों में इन्फेक्शन होने के कारण हमारी बकरी चारा कम खाना शुरू कर देती है, या हमारा जो बकरा होता है उसका जो वेट होता है वो कम होना शुरू हो जाता है और चारा कम खाना शुरू कर देता है। तो इसलिए सूखी खांसी का ट्रीटमेंट हमेशा सही प्रकार से करें और जल्दी कराएं ताकि हमें हमारी जो बकरी या बकरा है उसका वज़न या वेट आदि कम ना हो। तो उसके लिए मैं आज 3 देसी नुस्खा बताने जा रहा हूं, तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और चलते हैं नुस्खे की तरफ। तो नुस्खे में पहला ये है कि एक चम्मच आपको शहद लेना है और दूसरी आधी चम्मच आपको हल्दी मिलाकर एक पेस्ट बना लेना है, जिससे कि उसको उसके जीभ पर रख देना है ताकि 6-7 दिन ये काम कर लेंगे तो आपका जो बकरी या बकरा है सूखी खांसी 100% ख़त्म हो जाएगी। और दूसरे नुस्खे की तरफ चलते हैं। जैसे कि हमारा जो अंगारी होती है, अंगारी पर जो थोड़ा अजवाइन और शक्कर, जिसे शुगर बोलते हैं, शक्कर शुगर और तो थोड़ा जो हमारे जो जर्दा आता है मार्केट में, कोई भी जर्दा हो उसे उस पर डालकर उसकी जो धुआं आता है उसको सूंघा सकते हैं, तो जिसके कारण उसे सूखी खांसी में थोड़ा बहुत नहीं 100% फ़ायदा मिलेगा। और आगे तीसरा नुस्खा की बात कर लेते हैं हम। तीसरे नुस्खे में हम जैसे सौंठ, जिसका जो अदरक का सूखा हुआ रूप होता है सौंठ, उसे एक टुकड़ा ले लेते हैं और उसे बारीक पीस कर तो 1 चम्मच तेल में मिलाकर उसके जो नथुन होते हैं, जो इसे नाक के ऊपर थोड़ा थोड़ा सुबह शाम या दोपहर 3 टाइम लगाएंगे तो उससे 100% आपको फ़ायदा मिलेगा। तो साथियों, अगर आपकी बकरी को ज़्यादा परेशानी हो तो आप अपने निकट किसी पशु चिकित्सालय या किसी पास के किसी प्राइवेट या किसी प्राइवेट डॉक्टर्स या गवर्नमेंट डॉक्टर्स